हेलो। आज हम इस वीडियो में CHSL 2021 का जो टाइपिंग होने वाली है 6 जनवरी को, उससे रिलेटेड कुछ बातें करेंगे। मैंने CHSL 2020 का टाइपिंग दिया था, मेरा मार्क्स ठीक ठाक था। प्री में 168 था, मेंस डिस्क्रिप्टिव में भी 67 था, लेकिन टाइपिंग में एरर ज़्यादा होने के कारण सिलेक्शन नहीं हो पाया। मैंने क्या क्या गलती की थी और क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा मुझे वहाँ एग्ज़ाम हॉल में, और किस वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया, हम इस वीडियो में बढ़िया से डिस्कस करने वाले हैं इसी टॉपिक पे, ताकि आप पहले ही से सावधान रहें और एग्ज़ाम में आप कोई गलती ना करें। आइए स्क्रीन पे देखते हैं कि कैसे क्या करना है। अभी हमें जस्ट टाइपिंग मारे हैं, ये देखिए अभी वीडियो के लिए ही किए थे इसको। ये मेरा अभी 44 का स्पीड है, उस समय भी यही था, 42-44 के आसपास था। एरर अभी देखिए कुछ ज़्यादा है, लगभग 96.85 का एक्यूरेसी है, और एरर कितना है 3.15 का एरर है। सबसे पहला बात हम बोलना चाहेंगे कि एरर जितना से जितना हो सके घर पे जब प्रैक्टिस करते हैं तो इसको कम करके ही चलिए तो ज़्यादा बेटर होगा। जब हम पिछली बार टाइपिंग करते थे तो मेरा एरर लगभग 5% के आसपास रहता था, यानी 95% एक्यूरेसी रहता था। हुआ क्या, जब फाइनल एग्ज़ाम हुआ तो मेरा 17% के आसपास एक्यूरेसी है। मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं वो एक लाइन छूटा होगा, क्योंकि इतना 17% एरर कभी नहीं आ सकता है कि ऐसे नॉर्मली मारे तो इतना एरर नहीं आता था। मेरा तो कभी आता ही नहीं था, लगभग 95% एक्यूरेसी रहता था। तो अगर आप यहाँ पे अभी तो इस बार हम कर रहे हैं तो मेरा लगभग ठीक ठाक है, 92-3 के आसपास रहता है। उससे ज़्यादा ही रहता है, 92-3 बोल रहे हैं कि 2-3% एरर रहता है। लगभग एक्यूरेसी 95% ही रहता है, 98-99 हम इस बार टारगेट लेकर चलते हैं। अभी हम वीडियो शूट कर रहे थे तो थोड़ा बहुत ध्यान वीडियो पे भी था, इसलिए एरर 3.15 का है। अभी भी ठीक ठाक है, 96.85 ठीक ठाक है। स्पीड भी अभी 44 का है, 46 का नेट स्पीड है। तुम्हारा ग्रॉस स्पीड कितना है 46 का है, और नेट 44 का है, तो स्पीड भी सही है। तो पिछली बार जो मैंने गलती किया था वो एरर को इग्नोर करके चला था। स्पीड मेरा ठीक ठाक था, 40 के आसपास उस समय भी था, लेकिन एरर मेरा 95 के आसपास रहता था। कभी थोड़ा बहुत गिर भी जाता था, कभी थोड़ा बहुत अच्छा भी रहता था। तो घर पे प्रैक्टिस करते हैं तो एरर को कंट्रोल करके चलिए, ताकि वहाँ पे अगर एक लाइन मिस भी हो जाए, अगर आपका एरर वहाँ पे 98% आपका एक्यूरेसी है, 99% एक्यूरेसी है, 1-2% एरर है, और अगर जल्दीबाजी में एक लाइन मिस भी हो जाता है तो आपका काम वहाँ पे चल जाएगा, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि 10% तक एरर लागू रहता है। तो पहला बात, एरर जितना हो सके घर पे कम करके चलना है। दूसरा बात, और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो फॉन्ट साइज़ होता है, जो हम पिछले बार घर पे प्रैक्टिस करके गए थे तो हम यहाँ पे दिखा सकते हैं, इधर स्क्रीन पे देखिए थोड़ा। जैसे फ़ॉन्ट साइज़ था तो देखिए अभी मेरा फ़ॉन्ट साइज़ कितना छोटा है। फ़ॉन्ट साइज़ एग्ज़ाम में भी लगभग इसी के आसपास रहता है। फ़ॉन्ट साइज़ अगर थोड़ा हम कम कर लें तो भी चलेगा, ये इतना नहीं है, इतना है। एक हमको याद है कि उसमें 7 लाइन था, 1 2 3 4 5 6 7, अभी 8 हो गया ना, एक और बढ़ा लेते हैं। नहीं, इतना सही है। वहाँ पे स्क्रीन भी काफ़ी छोटा था, वहाँ पे क्या होता है जगह इतना छोटा जगह रहता है, इतना छोटा जगह, इसको हम इतना छोटा मान सकते हैं, इतना छोटा जगह, और इसी में लिखा रहता है, और नीचे भी इतना ही छोटा, इतना बड़ा रहता नहीं है, रहता ऐसा ही है, लेकिन वहाँ पे काफ़ी छोटा, ये जगह काफ़ी छोटा था और यहाँ भी काफ़ी छोटा था, इसलिए लगभग फ़ॉन्ट का साइज़ था वो यही था, और हम प्रैक्टिस लगभग किए थे इस साइज़ पे। तो इस पर काफ़ी ध्यान देना है। हम शुरू में जब प्रैक्टिस किए थे तो इस साइज़ पे प्रैक्टिस किए थे, इस नहीं, लगभग इतना था। हम इस फ़ॉन्ट साइज़ पे प्रैक्टिस करके गए थे, यहाँ एकदम दूर से दिखता है, तो यहाँ पे तो मेरा लाइन मिस नहीं होता था, लेकिन वहाँ पे लगभग बताएं ये कि 8 लाइन ना, 2 2 4 2 6 एक साथ ही हुआ ना, हाँ 7-8 के आसपास, लगभग इतना मानकर चलिए। इतना छोटा छोटा देख सकते हैं ना, कितना छोटा है, यहाँ पे देखिए कितना छोटा है। तो इतना छोटा फ़ॉन्ट साइज़ था, तो जिसके कारण मुझे वहाँ पे हो सकता है कि एक तो देखने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा, आँख पे जोर पड़ेगा, एकदम उसको बढ़िया से देखना होगा, और जल्दीबाजी के कारण इतना छोटा छोटा वर्ड है, इतना पतला पतला, इतना छोटा छोटा लाइन, तो यहाँ पे लाइन मिस हो सकता है। तो ये मेरी सबसे बड़ी गलती थी, जो इस बार मैं सुधार रहा हूँ। अब हम छोटे फ़ॉन्ट पे प्रैक्टिस करना है। दूसरा, सबसे ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो कीबोर्ड है, कीबोर्ड तो इसी टाइप का लगभग था। एसर का कीबोर्ड था, मेरा सेंटर पटना में था तो एसर का था। वहाँ पे अधिकतर पटना मुजफ्फरपुर यहाँ एसर का ही रहता है, पटना में एसर का था, लगभग था तो इसी टाइप का, लेकिन काफ़ी ज़्यादा हार्ड कीबोर्ड था। ये देखिए, ये काफ़ी सॉफ्ट है, ये तो सॉफ्ट है, हम ऐसे की प्रेस करते हैं तो ईजिली हो रहा है, तो ये सॉफ्ट है। वहाँ पे क्या था, काफ़ी ज़्यादा हार्ड कीबोर्ड था, तो हम प्रैक्टिस किए थे सॉफ्ट पे, लगभग ठीक ठाक। अभी भी सॉफ्ट ही है, लेकिन अभी थोड़ा बहुत हार्ड हो चुका है। इससे पहले हम किसी और कीबोर्ड पे प्रैक्टिस किए थे, वो लेनोवो का काफ़ी अच्छा कीबोर्ड था, 600 का था, तो वो एकदम सॉफ्ट था, तो एकदम उस पर बहुत मज़ा आता था टाइपिंग करने में। लेकिन वहाँ पे क्या मिला, एकदम हार्ड मिला।
तो वो भी काफ़ी ज़्यादा वो प्रॉब्लम हुई वहाँ पे टाइपिंग करने में, काफ़ी हार्ड था। जैसे चेंज करने के लिए बोले तो चेंज नहीं किया, जैसे वो आया तो ऐसे ऐसे क्लिक करके देख रहा था, सारा बटन सही काम कर रहा था। तो ऐसे कीजिएगा सिंगल सिंगल प्रेस तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन वही जब स्पीड में उसको टाइपिंग कीजिएगा तो की फंसने लगता है। जैसे आपका मोबाइल मान के चलिए हैंग करता है, तो अगर आराम आराम से चलाइएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, और वही जब फास्ट चलाने लगेगा तो प्रॉब्लम होने लगेगी। तो यही वहाँ भी होता है, कीबोर्ड हार्ड रहता है, आराम आराम से प्रेस कीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन आराम से करने से तो वहाँ पे काम बनने वाला नहीं है। काफ़ी जल्दी जल्दी में वहाँ पे की प्रेस करना होता है, और जिसके कारण की फंसने लगता है, तो गलती होने के चांसेस वहाँ पे बढ़ जाता है, गलती ज़्यादा होने लगता है। तो करना क्या है, घर पे भी अगर प्रैक्टिस करते हैं तो हार्ड कीबोर्ड पे भी प्रैक्टिस कीजिए। ये भी मेरा अभी तो सॉफ्ट है, लेकिन कुछ देर जब टाइपिंग करते हैं इस पर तो ये भी थोड़ा हार्ड होने लगता है, थोड़ा थोड़ा हार्ड हो जाता है। वैसे हार्ड कीबोर्ड जल्दी मिलता नहीं है, तो अभी फ़िलहाल इसी पे काम कर रहे हैं। तो फॉन्ट साइज़ कम करके काम करना है जो भी टाइपिंग करता है। एरर बहुत कम करना है, घर पे करते तो 1-2% एरर ही करना है, और कीबोर्ड क्या रखना है, एकदम हार्ड रखना है, उसी पे प्रैक्टिस करना है। अगर 3 चीज़ को फॉलो करते हैं तो वहाँ पे आराम से बढ़िया जाएगा, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा टाइम में बचा नहीं है। CHSL जो 2021 का होने वाला है टाइपिंग, वो डेट भी आ चुका है 6 जनवरी को, माने 6 जनवरी को टाइपिंग टेस्ट है। तो आराम से जितना हो सके प्रैक्टिस कीजिए, ट्राई कीजिए कि स्पीड जो रहे वो 45 के आसपास रहे। अगर 45 से कम है तो फिर वहाँ प्रॉब्लम आ सकती है, तो 45 प्लस का टारगेट करके ही चलिए, ज़्यादा बेटर होगा। खूब प्रैक्टिस कीजिए जितना हो सके, और अगर स्पीड कम है तो उसके लिए 1-2 काम कर सकते हैं। ये जैसे मैं क्या करता हूँ, और उस समय भी करता था स्पीड बढ़ाने के लिए, पहले डेली जो 15-20 मिनट था वो सिंगल सिंगल की का, जैसे ASDF होता है ना, सिंगल सिंगल की का प्रैक्टिस कीजिए डेली। शुरू में जब टाइपिंग स्टार्ट करते तो 15-20 मिनट या आधा घंटा तक सिंगल सिंगल की का प्रैक्टिस कर लीजिए, और उसके बाद पैराग्राफ चाहिए। जैसे लर्न यहाँ पे भी देता है, यहाँ पे लर्न में देख सकते हैं, यहाँ पे बैक अभी तो इकट्ठी करते हैं, इसको हटाइए, यहाँ पे देख सकते हैं लर्न टाइपिंग, इसमें जाकर लैपटॉप पे कबारा वाला यहाँ पे भी कर सकते हैं, देख सकते हैं एक्सरसाइज 11 रूल। तो यहाँ से पहले सिंगल सिंगल जो की होता है इसका प्रैक्टिस कर लीजिए, और फिर पूरे पैराग्राफ का कीजिए एकदम। और एक और चीज़ यहाँ पे अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो इतना इजी पैराग्राफ, इतना इजी भी नहीं आता है, इजी ही आता है, लेकिन वहाँ पे क्या है कि कैपिटल लेटर का यूज बहुत ही ज़्यादा था। इतना ज़्यादा कैपिटल हर नेम के आगे जो भी होता है पेपर नाउन उसके आगे तो ऐसे भी कैपिटल लेटर लगता है। तो मेरे वाला शिफ्ट में कैपिटल लेटर का यूज बहुत ही ज़्यादा था, तो इसके लिए बार बार जो शिफ्ट होता है इसके साथ अब वो प्रेस करना तो बार बार करना पड़ता था। तो ये भी एक कारण है कि इसे टाइपिंग वहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम हो गया था। तो इतना ईजी पैराग्राफ की प्रैक्टिस ना करें घर पे, जितना हो सके। ज़्यादा ये न्यूमेरिकल वैल्यू तो ज़्यादा होता नहीं है, न्यूमरल वैल्यू तो फिर भी न्यूमरल वैल्यू भी करके जाइए, कैपिटल लेटर का भी बहुत प्रैक्टिस करके जाइए, और भी जो भी थोड़ा बहुत साइन होता है, साइन सिंबल खैर ज़्यादा नहीं था, 1-2 रहा होगा, साइन ज़्यादा रहता नहीं है, फिर भी सबका प्रैक्टिस करके जाइए। फिर भी अपने आप को अगर सेफ जोन में रखना चाहते हैं तो सारा कुछ करके जाइए, क्योंकि मैं एक बार फेल होकर आ चुका हूँ, और इतना बुरा लगता है वो, मुझसे बेटर कोई नहीं जान सकता, क्योंकि प्री में 168 मार्क्स, डिस्क्रिप्टिव में भी 67, 100% कोई ना कोई जॉब पोस्ट मिल ही जाता 235 पे। लेकिन चलिए कोई ना, देखते हैं फिर इस बार।